Time to be. Oh yeah. Pew, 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 pew. हेलो। पहली 3D प्रिंटेड गन किसी फैक्ट्री में नहीं, एक यूट्यूबर ने अपने घर पे बनाई थी। वो सिंगल बुलेट शूटर थी। कुछ ही सालों में यूट्यूबर्स ने सेमी ऑटोमेटिक 3D प्रिंटेड गन्स बना दी और इस बंदे को देखो, रबर बैंड शूटर बना रहा है। The rubber band shooter. नहीं, सॉरी।